सो एम्पलीफायर्स को फ्रंट सीट के नीचे रखने का भी एक रीज़न है। वो रीज़न ये है कि जनरली हर गाड़ी में हमें एसी के डक्ट्स मिलते हैं जो सीट के नीचे होते हैं, तो उसकी वजह से क्या होता है, थोड़ी कूलिंग उनको मिलती रहती है एम्पलीफायर्स को, और वो जल्दी हीट नहीं होते। सो दैट अगर आप हाई वॉल्यूम में काफ़ी टाइम तक स्टीरियो को प्ले करते हैं और काफ़ी लाउड साउंड सुनते हैं, तो आपके एम्पलीफायर्स जल्दी गर्म नहीं होते हैं।